ये प्यारा कुत्ता ठंड से कांप रहा था। तभी एक बूढ़ी औरत उसे देखती है और अपने घर ले जाती है। वह कुत्ते को हीटर के पास बैठा देती है ताकि उसे ठंड न लगे। धीरे धीरे वह और कुत्ता एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। लेकिन एक दिन अचानक बूढ़ी औरत को दिल का दौरा पड़ जाता है। उसी कुत्ते की समझदारी से वह तुरंत पास रखे फोन से एम्बुलेंस को कॉल करता है और डॉक्टर को बुलाने की कोशिश करता है। डॉक्टर आते हैं, लेकिन तब तक बूढ़ी औरत की मौत हो चुकी होती है। कुत्ता उदास होकर अपने दोस्त को आखिरी विदाई देता है। अगर आप भी चाहते हैं कि इस ईमानदार और दयालु बूढ़ी औरत को स्वर्ग मिले, तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर करें।